Statutory warning. Cigarette smoking is injurious to health. धूम्रपान एवं मद्यपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। कृपया इसका सेवन ना करें। धन्यवाद। जो कि हकीकत है भाई जिंदा ते सुखा ने यह अपने हथी जो अपनी जिंदगी जो कौमी संघर्ष लड़िया है वो अपने हथी ये लिखत लिखी है आने वाले सदियों के लिए यह जो अहम दस्तावेज है वो साड़ी सिख कौम का अहम हिस्सा बन जा रहा है। बोले सो फिर जन्म लेंदे संत सूर में मर्द दले लोगो मिलते नाल मकदरा को मचाई पिंड रावण दे बबर शेर लोगो ओ जिंदे सुखे जे मर्द दले लोगो सुखे दे शेर लोको Thank you.
ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਬੜੀ ਲੰਬੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਕਾਗਜ਼ ਤੇ ਪੰਨਿਆਂ ਦੇ ਉਤਾਰਨ ਦੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਆ ਸਿੱਖ ਸੰਘਰਸ਼ ਵਿੱਚ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਏ ਹਮਲੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਕਲਮ ਦੀ ਥਾਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਫੜਾਤੀਆਂ ਸਾਡੇ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਹੀ ਬਣੂਗਾ ਲਾਲੇ ਜੀ ਨੇ ਜ਼ੋਰ ਲਾਣਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਾਡਾ ਹੀ ਬਣੂਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਜੂ ਸਾਡਾ ਹੀ ਬਣੂਗਾ ਉਹ ਨਿਗਾਹ ਵੱਜਦੀ ਆ ਬੰਦੇ ਦੇਖ ਕਿੰਨੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਨਾਲੇ ਜੇ ਲੋੜ ਪਈ ਨਾ ਤਾਂ ਧੱਕਾ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਉਡੀਕ ਤਾਂ ਬੁਜ਼ਦਿਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੁਜ਼ਦਿਲ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਾ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਸਮਝਿਆ ਨਾਲੇ ਕੋਈ ਨਾ ਤੇਰਾ ਇਹ ਚਾਅ ਵੀ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਸੱਦ ਲਈ ਜਿੱਥੇ ਸਦਨਾ ਹੈ ਆ ਚੱਲੀਏ ਇਹ ਪਤੰਦਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ ਲੱਗਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਗਈ ਜਿੱਦੇ ਦੇ ਬਾਪੂ ਰੋਟੀ ਲਿਆਵਾ ਤੇਰੀ ਨੂੰ ਬਿਠਾਉ ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਨੂੰ ਬਿਠਾਈ ਮਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਬਿਠਾਈ ਆ ਵੀ ਕੰਮ ਮੈਂ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਹ ਬਾਪੂ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਝੂਟੇ ਦੇਣ ਲਈ ਲੈ ਸੁਣ ਲੈ ਆਪਣੇ ਲਾਡਲੇ ਦੀ ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਡੀ ਉਮਰ ਹੈ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਤੇ ਘੁੰਮਣ ਦੀ ਹੈ ਚੱਲ ਮਸਕਰਾਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬੇਬੇ ਵੇ ਕਿਹੜੇ ਪਿਓ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਲਿਆਂਦਾ ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੇਬੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਹੈ ਠਹਿਰ ਜਾ ਤੂੰ ਦੱਸਦੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਪਤਾ ਆ ਜਾ ਪੁੱਤ ਹੁਣੇ ਦੱਸਦੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਤੱਕ ਓ ਬੇਬੇ ਓ ਬੇਬੇ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਬੈਨ ਲਈ ਲਿਆ ਦੱਸਦੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਓ ਯਾਰ ਆਏ ਇਹਦੇ ਪਿਓ ਦੀ ਕਮਾਈ ਆ ਬਾਪੂ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਹੀ ਬਿਠਾ ਕੇ ਘੁੰਮਣਾ ਓ ਬੇਬੇ ਬਖਸ਼ ਦੇ ਬਖਸ਼ ਦੇ ਬਖਸ਼ ਦੇ ਓ ਬੇਬੇ ਬੀਜੀ ਵੀਰਾ ਤਾਂ 24 ਘੰਟੇ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਤਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂ ਜਦੋਂ ਭਰਜਾਈ ਆਊ ਤੇ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਮੱਖੀ ਨਾ ਉਡਾਉਂਦਾ ਓ ਆਪਾਂ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮੱਖੀ ਬਹਿਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਲੋ ਜੀ ਕਿਉਂ ਬੇਬੇ ਬਿੰਦਰ ਮਜ਼ਾਕ ਹੀ ਸੁਝਣੇ ਇਹਨੂੰ ਬਾਪੂ ਦਾ ਕੈਸ਼ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਐਸ਼ ਕਿਉਂ ਬਾਪੂ ਉਹ ਪਤਾ ਇਹਨੂੰ ਉਦੋਂ ਲੱਗਣਾ ਜਦੋਂ ਪੜਨੋਂ ਹਟਾ ਕੇ ਖੇਤੀ ਚਲਾ ਲਿਆ ਫਿਰ ਸਭ ਭੁੱਲ ਜੂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਦੇ ਗੇੜੇ ਲਾਉਣੇ ਓ ਵੀਰੇ ਮੈਂ ਵੀ ਉਸੇ ਜੱਟ ਦਾ ਪੁੱਤ ਆ ਭਾਵੇਂ ਟਰੈਕਟਰ ਚਲਵਾ ਲਿਆ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਨਾਲੇ ਇਹ ਤਾਂ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਬਚਨ ਸੀ ਜਿਹਦਾ 6ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹਥਿਆਰ ਤੇ ਘੋੜੇ ਰੱਖਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਉਦਾਂ ਹੀ ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਪਿਸਤੌਲ ਤੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੈਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੇ ਜਿੰਦਾ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦਾ ਇਹ ਬਣੋ ਵੱਡਾ ਭਗਤ ਸੋ ਉਹ ਤੂੰ ਕਹਿਤਾ ਤਾਂ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਵੀ ਬਣ ਜਾਗੇ ਬਾਪੂ ਨਾਲੇ ਕੀ ਪਤਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਸੇਵਾ ਲੈਣੀ ਹੋਈ ਤੂੰ ਕਾਲੇ ਚ ਪੜ ਜਾਣਾ ਕਿ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਕਰਨ ਜਾਣਾ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਗੋਲੀ ਚਲਾਈ ਆ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਰਾਜ ਆ ਨਾਲੇ ਰਾਜ ਕਿਦਾ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸਿੱਧੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸ ਦੇ ਪਿਸਤੌਲ ਕਿੱਥੇ ਆ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਡੰਡਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਰੂ ਖਾਦਾ ਪੀਤਾ ਸਾਰਾ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੂੰਗਾ ਤੇਰਾ ਤੂੰ ਪਿਸਤੌਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ 47 ਵੀ ਸੀ 47 ਕਢਵਾ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਕਢਵਾ ਲੈ ਉਹ ਤੇਰੇ ਕਾਕਾ ਇੱਕ 47 ਨਾਲ ਖੇਡਣ ਦੇ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਖਡਾਉਣਿਆ ਨਾ ਖੇਡਿਆ ਕਰ ਖਡਾਉਣਿਆ ਨਾ ਬਾਜਵਿਆ ਹਥਿਆਰ ਚਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਮਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਜਿਗਰੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਗਰੇ ਦੀ ਥਾਣੇਦਾਰਾ ਆ ਬਈ
दरबार साहब तो आया, संतां ने भेजिया। जिहड़ा स्कूटर तुसी फड़िया ना, वो साडा है। वो लै जाओ लै जाओ। स्कूटर दे नाल नाल आउण जाण दा किराया भी चाहीदा। हुण तां नौकरी करनी वी औखी होई है। तू इत्थे की करदा? चल। कुछ नहीं, कहिंदे रिश्तेदारी कढ़नी है। बाजवे, हुण पता लग्गिया किहदे प्यो दा राज है। क्यों, कम गया लत्तां? वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। बाबा जी, यह खालसा कालज वाला चंगेड़ा ते ओ है दूसरी पार्टी वाला मुंडा। सुनिया तू बड़ा बहादुर है, किसे तो डरदा नहीं, पर हुण धौण उपर नहीं चुकदा। मां पुछो, ऐद की माफ कर दो, अगे तो गलती नहीं होंदी। अजे तो प्यार ना मारिया, जे गुस्से ना मारिया हुंदा तां तीर दूरा हो जाना सी। ओ कमले ओ, आपस विच भरा भरा क्यों लड़दे हो? जे लड़ना तां जुल्म दे खिलाफ लड़ो। अपने लई तां हर कोई लड़दा, जिहड़ा दूजिआं दे हक्कां लई लड़दा ओ सूरमा ते कौम उहनां नूं हमेशा याद रखदी है। बाबा जी, अज तो जिंदे दी जिंद तुहाडे लिखे, एक वार वाज मार के देखियो, जिंदे दी पिट्ठ नहीं दिखोगी तुहानू। सत श्री अकाल जी। जिंदे, मैं तेरे नाल एक गल करनी चाहुंदी आ। हाँ जी, दसो की गल है। मैं अपनी जिंदगी दा सफर तेरे नाल गुजारना चाहुंदी आ। मैं कुछ समझिया नहीं। मतलब जिंदगी दी गड्डी नूं चलाउण लई दो पहियां दी लोड़ हुंदी है। मैं चाहुंदी आ असीं दोनों ब्याह करा लईए। मेरी मंगनी हो चुकी है। हैं? मंगनी हो गई? ओ खुशनसीब कुड़ी है कौन? देख, मैं तैनूं उहदा नाम ते नहीं दस सकदा, पर मेरे विचोले तीर वाले संत ने, ते मैं अपनी जिंदगी कौम दे नाल आती है। माफ करना। मैं क्या जी, ऐतका फसल आई तो मैं उपर चुमारा पाके मुंडिया दा व्याह कर देना। ओ एता फसल आया ते पता लगना है की वधदा है ते की घटदा है। ओ वधू वधू बापू, क्यों ना वधू? हाँ। नाले हुण भी तां खेतां तों आया, वधेगा, वेखी जा तू। नाले मेरे व्याह दी नहीं, वीरे दी व्याह दी चिंता कर। नाले मुंडा दे ओ भी हुण जोगा। चलो ए, खबरदार जे किसे ने हरकत कीती तां। रुको ए, जे भजदा गोली मार दूं। फड़े नूं ए। फड़ो इनू। वो तेनू क्यों खुआ के तकड़े कीता, दे तक्का ते भज जा। चलो ए। वो थाने दरा, आखिर मेरे बच्चे का कसूर की है? तेनू नहीं पता डीआर भट्टी ने हमला किया इन्होंने? चलो ए। तेनू मैं दसदा इहदा की कसूर आ। चलो जिंदे। हाँ भाई, की नाम है तेरा? इंद्रजीत सिंह। जनाब, आज जिंदे दा जीजा जे। अच्छा जीजा। जीजा तां करो फिर प्राणे दी खातरदारी। गल दसोए,
ਭੱਟੀ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਕੌਣ ਸੀ? ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਥਾਣੇਦਾਰਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੱਲ ਇੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਇਆ ਸੀ। ਦੇਖ ਸਿੱਧੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸ ਦੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ ਨਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ। ਭੈਣ ਦੇ ਵੀਰਾ ਉਧਰ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਇਧਰ ਆ ਕੇ। ਅੱਛਾ, ਅਸੀਂ ਅਜੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਤੇ ਤੂੰ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਬੋਲ ਕੇ ਆਪਣੀ ਚਮਕ ਵਿਖਾ ਰਹੇ? ਓਏ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ 'ਚ ਤੇਰੀ ਚਮਕ ਬੁਝਾ ਦਈਏ ਚੰਗਿਆੜਿਆ। ਚੰਗਿਆੜਾ ਜਦੋਂ ਬਲਦਾ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਭਾਂਬੜ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਭਾਂਬੜ, ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾੜ ਕੇ ਸਵਾਹ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਓਏ, ਤੇਰੀ ਇੰਨੀ ਜੁਰਤ ਕਿ ਤੂੰ ਥਾਣੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਧਮਕਿਆ ਦੇਣਾ? ਜਿੰਦਾ ਧਮਕੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਪਾਰ ਲੈਂਦਾ ਪਾਰ। ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਭੱਟੀ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੇ ਅੱਜ ਉਹ ਸੁੱਕਾ ਨਹੀਂ ਫਿਰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਸੁੱਕਾ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਪੁੱਤ, ਲਿਆਓ ਪਟਾ। ਚੱਲ ਓਏ, ਦੱਸ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਸੰਤ ਹਿੱਟ ਲਿਸਟ? ਤੂੰ ਤਾਂ ਸੰਤਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਬਹਿਣਾ ਨਾ। ਤੂੰ ਆਪ ਹੀ ਆਪਣੀ ਹਿੱਟ ਲਿਸਟ ਬਣਾ ਲਈ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਉਂ? ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਤੂੰ ਪਟਾ ਚੱਕਿਆ ਉਧਰ ਕਲਮ ਚੱਕੀ ਗਈ, ਬਣ ਗਈ ਹਿੱਟ ਲਿਸਟ। ਹੈਲੋ। ਚਲੋ ਏ, ਦੇਖ ਕੇ ਕਿਹਦਾ ਫੋਨ ਹੈ। ਜੀ ਜਨਾਬ, ਕੋਈ ਨਾ, ਮਾਰਾ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਬਾਸ ਸਿੰਘ, ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸੰਤ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ, ਜਿੰਦੇ ਹੁਣਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਹਾਂਜੀ ਸਰ। ਓਏ ਕਾਕਾ, ਹਿੱਟ ਲਿਸਟ ਤੇ ਤਾਂ ਬਣਾਏਗਾ ਨਾ ਜੇ ਇੱਥੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇਗਾ। ਜਨਾਬ, ਸ਼੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਜੀ। ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਫੋਨ? ਕੀ ਗੱਲ, ਆ ਗਿਆ ਤਰੇਲੀਆਂ? ਕਿਤੇ ਚੰਗਿਆੜੇ ਦਾ ਸੇਕ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਗਿਆ? ਖੋਲਦੇ ਇਹਨੂੰ। ਨਾਲੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਪੁਲਸੀਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਸੰਤ ਆਪਣੇ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਦਾਂ। ਭਰਾ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਜੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਜਿੰਦੇ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਬਾਹਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨਾਲ ਲਾਉਣ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਇਹੋ ਚਿੰਤਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੱਡ ਵੱਡ ਖਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਫੇਰ ਜੀ ਕੁਛ ਕਰੋ, ਹਾਲਾਤ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਨੇ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਤਾਂ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੀਆਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਗਈਆਂ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਕਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਜੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਖਾਣ ਨੂੰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਕੁਛ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਜੀ, ਪੁਲਿਸ ਤਾਂ ਮੁੰਡੇ ਫੜ ਫੜ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਕਸੂਰ ਕੀਤਾ ਭਾਵੇਂ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਆਪਾਂ ਜਿੰਦੇ ਨੂੰ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਨਾ ਭੇਜ ਦਈਏ, ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰ ਲੱਗ ਜੂ, ਨਾਲੇ ਵਗਦੀ ਤੱਤੀ ਵਾਹ ਤੋਂ ਵੀ ਬਚ ਜੂ। ਆਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ। ਵੀਰੇ, ਆਹ ਤਾਂ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਛੱਡ ਚੱਲਿਆ ਸੀ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਛੱਡ ਕੇ ਚੱਲਿਆ ਇੱਥੇ। ਵੇ, ਹੋਰ ਕੀ ਛੱਡ ਚੱਲਿਆ? ਮੇਰੀ ਪਿਆਰੀ ਜੀ ਭੈਣ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ। ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਐਵੇਂ ਧੱਕਾ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਨੂੰ ਤਰਲੇ ਕੱਢਦੇ ਫਿਰਦੇ ਆ, ਐਦਾ ਦਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਉਂਝ ਤਾਂ ਜਾਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ ਵੀਰ, ਉੱਪਰ ਉੱਪਰ ਡਰਾਮੇ ਕਰਦਾ। ਕੰਮ ਤੇ ਪੁੱਤ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ, ਵੇਲਿਆਂ ਬਹਿ ਕੇ ਤਾਂ ਸਰਨਾ ਨਹੀਂ। ਦੇਖੀ ਵੀਰੇ, ਬਾਹਰੋਂ ਕਿਤੋਂ ਮੇਮ ਨਾ ਲਿਆਈ, ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਵਿਆਹ ਧੂਮ ਧਾਮ ਨਾਲ ਕਰਨਾ। ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਹੀ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਤੇ ਕਿਉਂ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ? ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ, ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ। ਨਾ ਪੁੱਤ ਨਾ, ਬਣੇ ਬਣਾਏ ਕੰਮ ਚ ਨਾ ਪਾ, ਸਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਭੇਜਣ ਨੂੰ। ਬਸ ਸਮਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ। ਉਹ ਵੱਟਿਆ ਹਰਾਮ ਤਿਆ ਤੇਰੀ। ਛੱਡ ਓਏ, ਕਿਉਂ ਕੁੱਟ ਰਿਹਾ ਇਹਨੂੰ? ਓਏ ਤੂੰ ਜਾ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ,
तैं की लेना है? गरीब ते बेसहारिया नाल तक्का हुंदा मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। जा बड़ा हमदर्दी तेरी ओ बड़े बदमाश दी। ओ ना लड़ो बस करो ना लड़ो भाई। मेरे ते आ गया रोब मारन। जे एडा वड्डा सूरमा है ते अपने भरा दे कातलां तो जाके बदला ले। सवेर दा गया होया सुखा, पता नहीं कित्थे गया होया, अजे तक नहीं आया। सरों वड्ढण वाली पई आ, जे दो दिन ना होर वड्ढी तां कर जानी आ। चल कोई ना, तुसीं एवें ना बोलिया करो, पढ़ाई दे नाल नाल उहनूं घर दे कम धंधिआं दा वी फिकर आ। आ लो रोटी, तुसीं जाओ खेत नूं। ओए आए तां कम कर करदा, मैं कहिड़ा कहिंदा वी कम नहीं करदा, सियाणा समझदार आ, मैं तां सरों करके गया। आ लो बेबे, बेबे तुहानूं 20 वारी कहा तुसीं सुखे दा विआह कर दो, घटो घट नूह राणी तां तुहाडे कोल रवे। आलो सुखा भी आ गया, आ जा पुत्र आ जा। बेबे मैं लोकां दे ताने सुन सुन के अक गया कि मैं अपने वीर दी मौत दा बदला नहीं लै सकता। पुत तू लोकां दी गल्लां च ना आ, लोकी ते किसे रोटी खांदे वेख के इंजरदे, तू अपने पढ़ाई च ध्यान दे। लोकां दीआं गल्लां मेरा कालचा चीरदियां ने, मेरे मन नूं शांति उदो आऊगी जदों मैं अपने वीर दी मौत दा बदला लऊंगा। पुराने जख्म ना चिड़, जे कम करना हुंदा मैं भी कर सकदा सी। पुत गुस्से च कर उजड़दे आ, वसदे नहीं। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल। की हाल है भाई, ठीक हां? सुखे मैं तेनू कल करन पर उड़ीकी गया, तू आया ही नहीं। मैनू घरे काम सी, तू दस किवें आया? मैं दरबार साहब चलिया, तू भी नाल चल, नाले संतां दे दर्शन करे आवांगे। जा पुत्र जा गुरुद्वारे, गुरुद्वारे जाके मन नूं शांति मिलदी है। बेबे मैं सरों वढनी है। सरों मैं आपे वढ लूं। हाँ। तू जा चंगे पासे जाना, मैं आपे कर लूं कम, तू जा। ओ मैं आ जा, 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 जा यार चलिए आपां। चंगी गल आ जे गुरु घर चलिया गया, मन नूं टिका मिलूगा। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। आप भी संगो किवें आए? बाबा जी ए मेरी मासी का बेटा सुखदेव सिंह सुखा, तुहाडे दर्शन करन वास्ते आए हां। दर्शन तो गुरु ग्रंथ साहब दे करने हैं, मैं तो गुरु घर का सेवादार हाँ, लाई सेवा निभा रहा हाँ। बाबा जी साडे ते मेहर करो, साडा जीवन सफला करो। परमात्मा की मेहर तो सब ते है, पर जिहड़े गुरु का हुक्म मनते ने वाहेगुरु उन्हां तत्ती वाह नहीं लगन देंदे। बाबा जी मैं अपना सारा जीवन तुहाडे चरणां च गुजारना चाहुंदा, मेरे ते किरपा करो। सिख कौम नाल हर पक्षों अन्याय हो रहा है, सरकारां ते गलत ताकतां नौजवानां नूं गुमराह करके सिक्खी तों दूर लिजा रहीआं। साडा मकसद उन्हां नूं सही राह दिखा के केवल गुरु ग्रंथ साहिब दे लड़ लाउणा, साडे गुरुआं दे सिधांतां ते अमल करदे होए इस राह ते चलदिआं, ना किसे दा जुल्म सहना ना किसे दे जुल्म करना। पै काहूं को दे तिनै नै पै मान तान। बाबा जी अज तो मैं थोड़े दर्शाए हुए मार्ग ते चलांगा, बस अपना आशीर्वाद मेरे सिर ते रखियो। बहुत चंगी गल है, वाहिगुरु कृपा करनगे। जाओ हुण लंगर छको ते गुरबाणी सरवण करो। लै पुत पिंदर मेरे नहीं जी करदा पीनो। आ की पखंड करी जांदे हो बीबी, चुप करके पी लो, पता नहीं की सोचते रहते हो। मैं की सोचना थी है? मैं तो जिंदे बारे सोचती सी, दो महीने हो गए उसनु गए नु, पता नहीं रोटी पानी भी टाइम सिर मिलदा हुक नहीं, पता नहीं उदा जी भी लगे हुक नहीं। इंज की मेरा जी लगा होगा उदा, उन्हें तो सारे दिल लाया होना उत्थे। ओए एवें दिल छोटा नहीं करीदा हुंदा, अपना जिंद पढ़िया लिखिया हुण तां सिंगापुर सैट भी हो गया होना।
ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਜਿੰਦਾ ਬਦੇ ਬੁਲਾਣਾ ਜੀ ਭੱਲੇ ਜਿੰਦਿਆ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜੀਜਾ ਜੀ ਵਧੀਆ ਵਧੀਆ ਕਿੱਦਾਂ ਵੀਰੇ ਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਜਿੰਦਿਆ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਪੂ ਬੇਬੇ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਵੀਰੇ ਓ ਭੈਣੇ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਮਾਂ ਦੀ ਆਂਦਰਾ ਬੁਲਾਣ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਆਵਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀਰੇ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਰਸੀ ਪਈ ਸੀ ਨਾ ਕੁਝ ਖਾਂਦੀ ਸੀ ਨਾ ਪੀਂਦੀ ਸੀ ਹੁਣ ਤੂੰ ਆ ਗਿਆ ਦੇਖ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਕਿਵੇਂ ਗੁਲਾਮ ਵਾਂਗੂ ਖਿੜਿਆ ਪਿਆ ਲੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਮਾਂ ਨੂੰ ਆਪੇ ਖਵਾ ਲੂੰਗਾ ਲੈ ਬੀਬੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਲਾਡਲਾ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਸੈੱਟ ਓ ਭਾਈਆ ਮੈਂ ਭਾਵੇਂ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਸੈੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਪੱਕਾ ਹੀ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਜਦ ਗਿਆ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸੀ ਜਦ ਆਇਆ ਉਦੋਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮਾਂ ਦੇ ਲਾਡਲੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲਾਉਣਾ ਹੈ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਵੀਰੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਜੰਨਤ ਹੈ ਜੰਨਤ ਬੇਬੇ ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਆਉਣਾ ਹਾਂ ਪੁੱਤ ਜਾਇਆ ਛੇਤੀ ਆ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਜਦੋਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਸੁੱਖਾ ਰਾਜੂ ਨਾਲ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਆਇਆ ਇਹ ਤੇ ਪਾਠ ਪੂਜਾ ਹੀ ਬੜੀ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹਾਂ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਬਦਲ ਗਿਆ ਲੱਗਦਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਤੀ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਵੀ ਲਾਲੀ ਝਲਕਦੀ ਆ ਆਹੋ ਜੀ ਨਾਲੇ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਬੋਲ ਕਦੇ ਵਿਅਰਥ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਜਦੋਂ ਛੋਟਾ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਇੱਕ ਸੰਤ ਆਏ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਨਾ ਹਾਂ ਤੂੰ ਦੱਸਿਆ ਤਾਂ ਸੀ ਬਈ ਉਹ ਸੰਤ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਇਹਨੇ ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਿਆ ਕਰੂ ਹਾਂ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਦੇਖਦੀ ਹਾਂ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕਲੇਜੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਠੰਡ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਇੰਨੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ 'ਚ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਨਾਲੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੀਰ ਵਾਲੇ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਬਈ ਸੰਤ ਜੀ ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਦੇਣ ਨਾ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਦਲ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਚੱਲ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਆ ਗੁਰੂ ਘਰ ਸੇਵਾ ਕਰੇ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਦਿੱਲੀ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਜਬ ਵੀ ਕੋਈ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਠਦੀ ਹੈ ਤੋ ਵੋ ਸਿੱਖੋ ਕੇ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸੇ ਉੱਠਤੀ ਹੈ ਵਹਾਂ ਪੇ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਓ ਕਾ ਦਬਦਬਾ ਹੈ ਔਰ ਉਨਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਦਬਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹਮੇ ਗੋਲਡਨ ਟੈਂਪਲ ਪਰ ਅਟੈਕ ਕਰਨਾ ਪੜੇਗਾ ਇਸ ਪੂਰੀ ਕਾਰਵਾਈ ਮੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬੱਚਾ ਬੂੜਾ ਔਰ ਔਰਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਤੋ ਉਸੇ ਗੋਲੀ ਸੇ ਉਡਾ ਦੂ ਔਰ ਇਸ ਕਾਰਵਾਈ ਦੌਰਾਨ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇ ਕਰਫਿਊ ਲਗਾ ਹੋਗਾ ਔਰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਸੇ ਇਸਕਾ ਸੰਪਰਕ ਕਾਟ ਦਿਆ ਜਾਏਗਾ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਕਰਫਿਊ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅਨਸਰ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰਨ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹਨ ਦੁਸ਼ਟੋ ਤੁਹਾਡਾ ਕੱਖ ਨਾ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮੁਗਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਟੱਪ ਗਏ ਫੌਜ ਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਲਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਓਏ ਕੰਜਰੋ ਗੁਰੂ ਘਰ ਤੇ ਵੀ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦਿਨ ਹੁਣ ਨੇੜੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ ਸਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀਰਾ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਾ ਦੁੱਧ ਤਾਂ ਪੀ ਲੈ ਸਵੇਰ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਖਾਧਾ ਤੂੰ ਵੇ ਜਿੰਦੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਵੇ ਜਿੰਦੇ ਕੁਝ ਪੁੱਠਾ ਸਿੱਧਾ ਨਾ ਕਰ ਬੈਠੀ ਇਹੋ ਜੀ ਖਬਰ ਸੁਣ ਕੇ ਗਰਮ ਖੂਨ ਨੇ ਤਾਂ ਉਬਾਲਾ ਖਾਣਾ ਹੀ ਸੀ ਇਸੇ ਡਰੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੀ ਕਰੂ ਸੁੱਖੇ ਓਏ ਸੁੱਖੇ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸਾਹ ਚੜਾਇਆ
ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਤੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਤਾਂ ਠੀਕ ਆ, ਕੀ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦਾ ਤੂੰ? ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਨਹੀਂ ਟਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਬੁਝਦਲਾਂ ਨੇ ਉਹੀ ਕੰਮ ਕਰਤਾ ਜਿਹਦਾ ਡਰ ਸੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਰੇ ਨਗਰ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉੱਤੇ ਫੌਜ ਨੇ ਅਟੈਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪਿੰਡੋ ਬਾਹਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਸਕੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਓ, ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਤੇ ਫੌਜ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸਾਡੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨਾਲ ਖਿਲਵਾੜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਹੱਥ ਤੇ ਹੱਥ ਧਰ ਕੇ ਬੈਠਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਉੱਠੋ, ਚਲੋ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ। ਬੋਲੇ ਜੀ ਸਰ। ਬੋਲੇ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਚ ਕਰਫਿਊ ਲੱਗਾ? ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੁੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਲਾ? ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਡਰਦੇ ਕਿਸੇ ਕਰਫਿਊ ਕਰਫਿਊ ਤੋਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣਾ। ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰਮੀ ਨਾ ਵਿਖਾ ਜਵਾਨਾ, ਚੁੱਪ ਚਾਪ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਥਾਣੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਤੂੰ ਥਾਣੇ ਚ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਓਏ? ਅਸੀਂ ਆਪ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕਫਨ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਆ ਕਫਨ। ਸਾਡੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਫੌਜ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਚ ਬਹਿ ਜਾਈਏ ਮੂੰਹ ਲਗਾ ਕੇ? ਬੋਲਾ ਸੋਨਿਹਾਲ। ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਜ਼ਬਾਤਾਂ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਵੀ ਮੰਨੋ। ਉਹ ਚੁੱਪ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ ਕੋਈ ਤੇਰੀ ਗੱਲ। ਜਾ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਜਿਹਨੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਫੌਜ ਚੜਾਈ ਏ। ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਫੌਜ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰਨ ਦਾ ਆਰਡਰ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੰਨੋ ਤੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਆ ਜਿੰਦੇ, ਮੌਕਾ ਆਉਣ ਤੇ ਸਭ ਕੁਛ ਕਰਾਂਗੇ, ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਵਾਪਸ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਜਾਓ, ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣਾ ਹੀ ਜਾਣਾ। ਨਹੀਂ ਜਿੰਦ, ਸਿਆਣਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨੀ ਦੀ, ਆਪਾਂ ਵਾਪਸ ਚੱਲੀਏ। ਅੱਜ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਪਰ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਹੀ ਜਾਣਾ। ਲਿਆ ਬਿੰਦਰ, ਰੋਟੀ ਲਿਆ ਨੀ? ਆ ਲਓ ਬਾਪੂ ਜੀ, ਰੋਟੀ ਖਾਓ। ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਧਾਰਮਿਕ ਅਸਥਾਨ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਫੌਜ ਅਤੇ ਅੱਤਵਾਦੀਆਂ ਵਿਚਕਾਰ ਚੱਲ ਰਹੀ ਲੜਾਈ ਅੱਜ ਉਸ ਸਮੇਂ ਰੁਕ ਗਈ ਜਦ ਫੌਜ ਨੇ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ ਦੇ ਮੁਖੀ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਭਿੰਡਰਾਂਵਾਲੇ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਥਿਆਰਬੰਦ ਸਾਥੀਆਂ ਸਮੇਤ ਮਾਰ ਮੁਕਾਇਆ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸੋਚ ਲਾ ਪੁੱਤ, ਇਹ ਰਾਹ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਏ, ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਪੈਰ ਪੱਟੀ। ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਝ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਆਉਣਾ ਪਊਗਾ। ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਤੇ ਹੋ ਰਹੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਪੁੱਤ, ਪਰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਮੱਥਾ ਲਾਉਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ। ਬਾਪੂ, ਜੇ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਗੜੀ ਵਿੱਚ 40 ਸਿੰਘ 10 ਲੱਖ ਮੁਗਲਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ 700 ਸਿੰਘ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਨੱਕ ਮੋੜ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ? ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕਜੁੱਟ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਪਊਗਾ। ਵੀਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਚੱਲੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਹਾਂ ਪੁੱਤ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਪੱਥਰ ਰੱਖ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਤੋਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਪਰ ਦੇਖੀ ਕਿਤੇ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਮਾਂ ਦੇ ਦੁੱਧ ਨੂੰ ਲਾਜ ਨਾ ਲਾ ਦੇ।
ਜਾ ਪੁੱਤ ਜਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੰਘਾਂ ਵਾਲਾ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾ। ਧੌਣ ਕਟਾ ਦੀ ਪਰ ਧੌਣ ਝੁਕਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਨਾ ਪਰਤੀ। ਚੰਗਾ ਮਾਂ, ਜੇ ਮੁੜੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਤੇਰਾ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੌਮ ਦਾ। ਆਲਾ ਪੁੱਤ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾ। ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪੁੱਤਰ, ਤੂੰ ਬੜਾ ਉਦਾਸ ਰਹਿਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਬੀਬੀ ਜਾਲਮ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਅੱਤ ਕਰਤੀ, ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ, ਸਾਡਾ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਟੈਟੈਰੀ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ ਪੁੱਤਰ, ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਮੱਥਾ ਲਾਇਆ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਕਿਆ। ਬੀਬੀ ਚਾਹੁਣ ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਤੂੰ ਵੇਖੀ ਜਾ ਬੀਬੀ, ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਹਿਲਾ ਦਾਂਗੇ ਜੜ੍ਹਾਂ। ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਭਰਿਆ, ਇੱਥੇ ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਵਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਤੇ ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਵੇਖੀ ਪੁੱਤਰ ਕਿਤੇ ਥਿਰਕ ਨਾ ਜਾਈ। ਕਿਉਂ ਫਿਕਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਬੀਬੀ, ਤੇਰਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਹੱਥ ਜਿੰਦੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ, ਤੇਰਾ ਜਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਥਿੜਕਦਾ। ਉਹ ਬੀਰੋ, ਆਪਣਾ ਤਾਂ ਮਰਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਫੌਜ ਨੇ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਢਹਿ ਢੇਰੀ ਕਰਤਾ। ਹਾਂ ਬਾਈ, ਖਬਰਾਂ ਚ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਵੀ ਸੁਣੀ ਹੈ। ਉਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅੱਖੀ ਦੇਖ ਕੇ ਆਇਆ ਆਪਦੇ। ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਰਿਕਰਮਾ ਦਾ ਰੰਗ ਖੂਨ ਨਾਲ ਲਾਲ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਵੀਰ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੀੜ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਗੋਲੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀਰੇ, ਟੈਂਕ ਵਾਰੇ ਬੇਦਰਦਾਂ ਨੇ ਟੈਂਕ। ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਆਇਆ, ਚਾਰੋਂ ਪਾਸੇ ਗੋਲੀਆਂ ਹੀ ਗੋਲੀਆਂ। ਉੱਥੇ ਖੜ ਕੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਸੁਣਦੀਆਂ ਮੈਨੂੰ। ਸਾਡਾ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਢਾਹ ਦਿੱਤਾ ਵੀਰੇ, ਨਾਲੇ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣ ਦੀ ਖਬਰ ਸੁਣੀ। ਨਹੀਂ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਝੂਠੀ ਹੈ ਖਬਰ, ਝੂਠੀ ਹੈ ਖਬਰ ਇਹ। ਹੁਣ ਸਬਰ ਦਾ ਬੰਨ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਸੁੱਖੇ, ਜਿਹੜੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪੈਰ ਧੋ ਕੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕੱਪੜਾ ਬੰਨ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਟੈਂਕ ਵਾੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਹੁਣ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਯਾਰ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਬਸ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਧਾਂਗਾ, ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਰਵਾਂ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਰਵਾਂ। ਵੀਰੇ, ਜੇ ਜਿਉਣਾ ਤੇ ਅਣਖ ਨਾਲ, ਤੇ ਜੇ ਮਰਨਾ ਤੇ ਧਰਮ ਵਾਸਤੇ। ਸਿੰਘ ਗਰ ਮੁਖਿਆਲੀ, ਸਿੰਘ ਗਰ ਮੁਖਿਆਲੀ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਠੰਡੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਾਵੇ ਜੀਪ ਸ਼ੂਕ ਦੀ, ਉੱਤੇ ਝੂਲਦੇ ਉੱਤੇ ਝੂਲਦੇ ਕੇਸਰੀ ਝੰਡੇ, ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਾਵੇ ਜੀਪ ਸ਼ੂਕ ਦੀ, ਉੱਤੇ ਝੂਲਦੇ ਕੇਸਰੀ ਝੰਡੇ, ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਾਵੇ ਜੀਪ ਸ਼ੂਕ ਦੀ। ਸ਼ੇਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਗਨ ਜਕਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਦਲੇਰਾਂ ਨੂੰ, ਮੌਤ ਨੂੰ ਪਿਆਉਣ ਦਾ ਤਾਂ ਚਾਹ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ੇਰਾਂ ਨੂੰ, ਸ਼ਗਨ ਜਕਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਦਲੇਰਾਂ ਨੂੰ। ਸੋਚ ਕਿੱਥੋਂ ਡੱਕ ਲੈਣਗੇ ਜੀ ਫੰਦੇ, ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਾਵੇ ਜੀਪ ਸ਼ੂਕ ਦੀ, ਝੂਲਦੇ ਉੱਤੇ ਝੂਲਦੇ ਕੇਸਰੀ ਸ਼ੂਕ ਦੀ, ਉੱਤੇ ਝੂਲਦੇ ਕੇਸਰੀ ਝੰਡੇ, ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਾਵੇ ਜੀਪ ਸ਼ੂਕ ਦੀ। ਮੀਰੀ ਅਤੇ ਪੀਰੀ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਨੂੰ ਹੈ ਮੰਨਣਾ, ਲੋੜ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਦਾ ਮੁੱਢ
ਪੈਂਦਾ ਬੰਨਣਾ ਮੀਰੀ ਅਤੇ ਪੀਰੀ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਨੂੰ ਹੈ ਮੰਨਣਾ ਲੋੜ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਦਾ ਮੁੱਢ ਪੈਂਦਾ ਬੰਨਣਾ ਖੇਡ ਗੱਤਕਾ ਕਮਾਉਂਦੇ ਜੇ ਦੁਖੰਡੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਾਵੇ ਜੀਪ ਸ਼ੂਕ ਦੀ ਝੂਲਦੇ ਉੱਤੇ ਝੂਲਦੇ ਕੇਸਰੀ ਝੰਡੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਾਵੇ ਜੀਪ ਸ਼ੂਕ ਦੀ ਉੱਤੇ ਝੂਲਦੇ ਕੇਸਰੀ ਝੰਡੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਾਵੇ ਜੀਪ ਸ਼ੂਕ ਦੀ Tiger style. बस्ती वालों आप मेरी बात मानोगे? मानेंगे। जैसा मैं कहूंगा वैसा करोगे? मानेंगे। बस्ती वालों, ये बैठने का वक्त नहीं है, कुछ करने का वक्त है। सिखों ने हमारी माँ इंदिरा को मार डाला है। अपने घरों से निकलो और सिखों से बदला लो। उनकी औरतें, उनकी बीवियां, बच्चे, बूढ़े सबको जिंदा जला डालो। उनके घरों को लूट लो, औरतों और लड़कियों को नंगा करके मारो, नंगा करके। उस 31 अक्टूबर की घटना तो बाद सिखां ते होए अत्याचार नू देख मैं सुखे ते साडे सारे साथियों ने दिल्ली जाके उन्हां दुष्टां नू सोधन दा मन बनाया जिन्हां ने निर्दोष सिखां ते अत्याचार किते सी, ते उहदे लई असी हथियार कट्ठे करने भी शुरू कर दिते। ओ वीरा, बैग च की लैके आयो? ओ बैग च मैं कड़ा डबल रोटियां भर के लियाउणियां सी, मर्दां दे गहने आ, गहने। गहने? एडा बैग गहने दा भरी फिरदे हो? ओ मर्दां दे गहने तां हथियार ही हुंदे आ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਮਰਦਾਂ ਦੀ ਟੌਰ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਆ ਚੱਕੋ ਬਈ। ਕਮਾਲ ਹੀ ਕਰਤੀ ਬਾਈ ਜੀ, ਵਿਧੀ ਚੰਦ ਵਾਂਗੂ ਰਾਜਾ ਦੇ ਮਹਿਲ ਚ ਘੋੜੇ ਕੱਢ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਹੈ, ਤੇ ਹੁਣ ਇੰਨੇ ਹੀ ਘੋੜਿਆਂ ਤੇ ਚੜ ਕੇ ਨਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੂੰ ਸੋਧਣਾ ਹੈ ਬਸ। ਆ ਤਾਂ ਨਜ਼ਾਰੇ ਹੀ ਲਿਆਤਾ ਵੀਰੇ, ਜਦੋਂ ਹਥਿਆਰ ਹੱਥ ਚ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਗੋਲੀ ਚਲਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਧੇ ਮਸਲੇ ਆਪੇ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਰ ਲੋ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੂੰਹ, ਤਾਂ ਕਿ ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਝਾੜੀ ਪੁੱਟਦੀ ਏ। ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਠਹਿਰ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਆਏ। ਜਿੰਦੇ ਔਰ ਸੁੱਖੇ, ਗੱਲ ਸੁਣ ਛੋਟੇ ਵੀਰ, ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਜਾ। ਗੱਲ ਸੁਣ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੋ। ਆਪਣੇ ਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਨਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਹੁਲੀਆ ਬਦਲਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਹੁਲੀਆ ਮਤਲਬ ਭਾਜੀ? ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਇਹਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਯਾਰ? ਹੋ ਸਕਦਾ, ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੇਖੋ ਹੁਲੀਆ ਬਦਲਿਆ, ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਹੁਲੀਆ ਬਦਲਿਆ ਆਪਣਾ। ਨਾਲੇ ਵੱਡੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਲਈ ਛੋਟੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ। ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸਭ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ, ਹੌਸਲਾ ਰੱਖੋ। ਹੇ ਸੱਚੇ ਸਤਿਗੁਰਾ, ਮੇਰੀ ਤੇਰੇ ਦਰ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਝੁੱਟ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀੜੇ ਮਕੌੜਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਮਾਰਿਆ, ਭੇਜੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕੋਈ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਸਿਖਾ ਸਕੇ। ਹੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਹਿਚਾਣੇ ਕੌਣ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ? ਬਾਬਾ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ। ਠੀਕ ਆ। ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਨਾਂ ਹੈ? ਜੀ, ਮੈਂ ਹੀ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੁਸ਼ਟਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਭੁੱਲ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਨੁੱਖੀ ਕਦਰਾਂ ਕੀਮਤਾਂ ਦੀਆਂ ਰੱਜ ਕੇ ਧੱਜੀਆਂ ਉਡਾਈਆਂ। ਕੀ ਬੱਚੇ, ਬਜ਼ੁਰਗ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਗਰਭਵਤੀ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਆ ਨਹੀਂ।
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੇਕਸੂਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੇਲ ਪਾ ਕੇ ਸਾੜਿਆ। ਨਾ ਮਾਂ ਰਹੀ, ਨਾ ਬਾਪ, ਨਾ ਹੀ ਭਰਾ। ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਟਹਿਰ ਪਾ ਕੇ ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਸਾੜ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੁਸ਼ਟਾਂ ਨੇ। ਮੇਰੀ ਵੀ ਪੱਤ ਲੁੱਟੀ। ਅੱਜ ਸੱਚੇ ਸੁੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ ਚ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕਾਤਲਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਲਾਸ਼ ਬਣ ਕੇ। ਪਰ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਉੱਤੇ ਤੇ ਰੋਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਭੈਣ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖ ਸਤਿਗੁਰ ਤੇ, ਉਹ ਸਭ ਦੀਆਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਗੰਢਣ ਵਾਲਾ। ਹੇ ਸੱਚੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਤੇਰੀ ਰਜਾ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਉਸੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਲੂਕ? ਉਹਨਾਂ ਦੁਸ਼ਟਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸੀ? ਚਲੋ ਬਾਈ। ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰਮ ਨਾ ਹੋਈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਮਸਤੇ ਜੀ, ਕੈਸੇ ਹੈਂ ਆਪ? ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ, ਨਮਸਕਾਰ, ਨਮਸਕਾਰ। ਭਾਗ ਡਨ ਹੋ ਗਏ ਹਮਾਰੇ, ਆਪਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਗਏ ਜੀ। ਛੋਟਾ ਸਾ ਕਾਮ ਕਰਵਾਨਾ ਥਾ ਆਪਸੇ। ਕਹੋ ਕਿਆ ਕਾਮ ਹੈ? ਵੋ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਸਾਈਨ ਕਰਵਾਨਾ ਥਾ ਆਪਸੇ। ਅਬ ਵੋ ਫਾਰਮ, ਫਾਰਮ ਦੇ ਨਾ, ਪੈਨ ਕਿਉਂ ਨਿਕਾਲ ਰਹਾ ਹੈ ਫਾਰਮ? ਕਰ ਦੇਤਾ ਹੂੰ, ਕਰ ਦੇਤਾ ਹੂੰ। ਆਹ ਹਾ ਹਾ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਿੱਲੀ ਮੈਂ ਤੋ ਕਮਾਲ ਹੀ ਕਰ ਦਿਆ ਆਪਨੇ। ਕਿਆ ਸਿੱਖੋ ਕੋ ਭਗਾ ਭਗਾ ਕੇ ਚੁਨ ਚੁਨ ਕੇ ਮਾਰਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਬਸ ਚਲਤਾ ਤੋ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਦਿੱਲੀ ਮੇ ਸੇ ਸਿੱਖੋ ਕਾ ਨਾਮੋ ਨਿਸ਼ਾਨ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਤਾ। ਮਰ ਗਏ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਨਾਮੋ ਨਿਸ਼ਾਨ ਮਿਟਾਉਣ ਵਾਲੇ। ਆ ਦੇਖ, ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕਾਲ ਬਣ ਕੇ ਖੜਿਆ ਸਿੱਖ। ਤੂੰ ਸਾਲਿਆ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਚ ਭਜਾ ਭਜਾ ਕੇ ਮਾਰਿਆ ਸੀ ਨਾ? ਚੱਲ ਪੁੱਤ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਭੱਜ। ਕਿੱਥੇ ਬਚੇਗਾ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਕੁੱਤਿਆ? ਮਾਫ ਕਰ ਦਈਏ। ये ड्राइवर क्यों नहीं आया अभी तक? ਰੇੜੀ ਵਾਲਾ ਸਾਲਾ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦਾ? ਉਹ ਇਹ ਨਾ ਪੰਗ ਦੇ ਪਾਣੀ ਮਾਰਿਆ ਜਾਵੇ। ਓ ਚੱਲੇ ਤੋਂ ਫੌਜੀ, ਓ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦਾ ਓਏ? ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨ ਆਏ ਆ? ਅਸੀਂ ਮੱਕ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਆਏ ਆ।
ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹੀ ਕੰਮ ਨੂੰ ਖੜੇ ਆ। ਨਾ ਜਦ ਕੱਲ ਰਾਤੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਆਪਣੀ, ਬਈ ਅਸੀਂ ਮਾਰਨਾ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨ ਆਏ ਹੋ? ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹੀ ਕਰਨ ਆਏ ਆ। ਉਹ ਨਾ ਬਈ ਆਪਾਂ ਆਏ ਆ, ਆਪਾਂ ਮਾਰਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ। ਉਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਯਾਰ। ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਬਾਈ ਯਾਰ, ਥੋੜਾ ਸ਼ਾਂਤੀ ਰੱਖੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਆ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਉਹ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹੀ ਜਾਂਦਾ। ਮਾਮੇ ਕਿੱਥੇ ਖੜੇ ਨੇ ਅੱਜ? ਸਲਾਮ ਸਾਹਿਬ। बैठिए, मैं देखता हूं। पुलिस की गिरफ्त से कोई नहीं बच सकता। बता क्या नाम है तेरा? विजय कुमार। विजय कुमार, जिंदा के बारे में क्या जानते हो? कौन है वो? जिंदा मैं ही हूं। तो तू है वो आतंकवादी जिसकी तलाश में पूरे हिंदुस्तान की पुलिस लगी हुई है। तू तो हमारे कंधे पे लगने वाला स्टार है, एक नहीं दो नहीं तीन तीन। बता दे तेरे कितने साथी हैं, कहाँ रहते हैं वो, मर्डर कितने किए हैं तूने? शेर देखा है तूने कभी? हाँ बिल्कुल देखा है। हम गुरु गोबिंद सिंह के वो शेर हैं जिन्हें तू पिंजरे में बंद नहीं कर सकता। ओए, हम भी किस संतान है तो देखते हैं आज तेरा गुरु तुझे कैसे बचाता है। तो ठीक है फिर, अगर तूने जिंदे की जुबान से वाहेगुरु के अलावा कुछ और बुलवा लिया तो तू मर्द का बच्चा है, नहीं तो साले कुत्ते का पिल्ला। कुत्ते का पिल्ला। फाड़ दो टांगे साले की। वाहेगुरु वाहेगुरु। हाँ? कुत्ते का पिल्ला। चल खड़ा हो। गुरु गोबिंद सिंह की औलाद है, इसको दिखाओ हमारी थर्ड डिग्री कि हम क्या कर सकते हैं। जोर से दबाओ। तोड़ दो साले की हड्डियां। क्यों आ रहा मजा? गुरु गोबिंद सिंह की औलाद, देख लिए के रंग? इंस्पेक्टर ये ऐसे नहीं मानेगा,
मैंने सिखों की हिस्ट्री पढ़ी है। इन्होंने बंद बंद कटवा दिया था और खोपड़ियां उतरवा दी थी और जिंदा सूली पे चढ़ गए थे, उफ तक नहीं की थी। इसमें उन्हीं का खून है, हमें कोई और तरीका अपनाना पड़ेगा। जिंदे दा फड़े जाना अपनी लहर लई बहुत वड्डा घाटा सिद्ध हो सकता है। पुलिस वीर तो भेद खवाउण लई टॉर्चर तां बहुत करदी होणी है। जिंदे नूं मैं चंगी तरह जाणदा, ओह बड़ा मास्टर माइंड है। पुलिस जिन्ना मर्जी जोर ला लवे पर उहदा मूंह नहीं खुला सकदी। लगता जिंदिया पुलिस वालिआं नूं पागल बनाउण लई आप पागल उप्पर नहीं पैणा। हो जा शुरू फिर। डॉक्टर इधर इधर। हाँ बोल। एक गल दसा कैंट बापू है ना, बापू बापू महात्मा गांधी उन्हें मैं मारे। अच्छा होर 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 सुन होर सुन होर सुन अडवायर है ना अडवायर उन्हें भी मैं ही मारे। इधर गांधी ने भी मैं ही मारे। पागल हो गई। इधर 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 इधर। हाँ बोल बोल ना। जरूरी बोल। है हिटलर है ना हिटलर उन्हें भी मैं ही मारे। डिस्काउंट डिस्काउंट। चला जाओ साले बनाता फुद्दू तनु। हेलो डॉक्टर। हेलो, आपने मुझे क्यों बुलाया, क्या प्रॉब्लम है? आप इसे चेक करो। ओके। ये दो दिन से पागलों की तरह बातें कर रहा है। जी हाँ भाई, क्या हाल है? कार्ड मिल गया, शादी का कार्ड मिल गया ना? शाम को आ रहा है ना? मैं घोड़ी पे नहीं चढ़ूंगा। आ रहा है ना शाम को? शाम को आ रहा है ना भाई? हैं? शाम को आ जा। शाम को। डॉक्टर क्या देखा आपने? आपने इसको अनिद्रा तो नहीं रखा? हाँ काफी दिनों से अनिद्रा तो है। मेरे हिसाब से इसको आराम की सख्त जरूरत है। थैंक यू डॉक्टर। थैंक यू। वाह भाई जिंदे बनाते ना पुलिस ये बुद्धू, लगे रहो हूं। ओके ये सब टाइप कर दो। ओके ओके जी। अजिंदा जी नमस्ते। नमस्ते। बैठो शिंदा सिंह। यहां पे? यहां बैठो। चाय लेके आओ भाई, मिठा थोड़ा तेज है। जिंदा आप मर्डर क्यों करते हो? ये भी आपको बताने की जरूरत है? ऐसा क्या हुआ तुम्हारे साथ, कुछ बताओ तो सही। 1984 में हमारी माँ और बेटियों को घरों से निकाल निकाल के मारा गया, उनकी इज्जत लूटी गई। क्या जुल्म हुआ है? और दिल्ली सरकार ने हमारे लिए किया क्या है? आज तक एक भी ऐसे इंसान को पकड़ के सजा नहीं दी जिसने ये किया है, इसलिए हम खड़े हुए हैं। आपको एक और बात बता दूं सर जी, अगर हमारी सिख कौम खड़ी हो जाए ना तो 24 घंटे में एक नया देश खड़ा कर। मैंने सुना कि आप बहुत मास्टरमाइंड हो, आगे का क्या प्लान है तुम्हारा? आपको जिंदे का प्लान जानना है? एक बात बताता हूं सर, मैं तो समय और जगह देख के प्लान बनाता हूं, बाकी मास्टरमाइंड तो ऊपर वाला है, अपने आप भेज देता है प्लान सारे। तो चलो ठीक है, हम भी आपको गुजरात लेके चलते हैं, वहां पे देखते हैं आपका प्लान। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। सिंगो जिस वेले का सानू बेसब्री ना इंतजार सी वो वेला आ गया, वीर जिंदे नू छड़ाउण दी तैयारियां करिए। हाँ वीर, लगता हुण कोई ना कोई प्लान तो बनाउणा ही पऊ। भाई जी मैं कहना प्लेन बनाउण ते टाइम बहुता नहीं लग जो,
ਆਪਾਂ ਅਗਵਾਈ ਕਰ ਲੈਨੇ ਆ ਨਾਲੇ ਬਾਅਦ ਚ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਆ ਜਾ ਕਰੂ ਚੁੱਪ ਸਾਲਾ ਕਾਲੇ ਭੂੰਗ ਤੇ ਕਦੇ ਚੜਿਆ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਪਲੇਨ ਦੀ ਕਰਦਾ ਉਹ ਮਜ਼ਾਕ ਦੀ ਗੱਲ ਛੱਡੋ ਯਾਰ ਕੰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਨਾਲੇ ਸੁੱਖਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੈਂ ਬਾਈ ਨਰਭੈ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹ ਤੇ ਭਾਜੀ ਇੰਦਰਜੀਤ ਜਿੰਦੇ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਆਏ ਨੇ ਜੇਲ੍ਹ ਚ ਜਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਸੁਨੇਹਾ ਲਾਇਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਉਸਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਖਾਲੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਖਾਲੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਤਾਂ ਭਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਫੇਰ ਤੇ ਬਾਈ ਮੈਂ ਆ ਨਾ ਲੋਹਾ ਗਰਮ ਆ ਮਾਰ ਦਈਏ ਥੋੜਾ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਜੀ ਦੇਹ ਸ਼ਿਵਾ ਪਰ ਮੋਹ ਇਹ ਸ਼ੁਭ ਕਰਮਨ ਤੇ ਕਬਹੂ ਨਾ ਟਰੋ ਨਾ ਟਰੋ ਅਰਸੋ ਜਬ ਜਾਏ ਲਰੋ ਨਿਸ਼ਚੈ ਕਰ ਆਪਣੀ ਜੀਤ ਕਰੋ ਸਰ ਇਹ ਖੁਲਵਾ ਦਿਓ ਹੱਥਕੜੀ ਵਗੈਰਾ ਮੈਂ ਕੌਣ ਸਾ ਡਾਕੂ ਉਹ ਖੋਲ ਦੇ ਹੱਥਕੜੀ ਯਾਰ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰ ਬਹੁਤ ਬੜੀਆ ਇਨਸਾਨ ਹੋ ਆਪ ਮੇਰੇ ਨਾ ਇੱਕ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ ਉਨਕਾ ਪੰਜਾਬੀ ਢਾਬਾ ਹੈ ਕਮਾਲ ਕਾ ਪੰਜਾਬੀ ਖਾਣਾ ਬਣਾਤੇ ਹੈ ਗੁਜਰਾਤੀ ਤੋ ਰੋਜ਼ ਖਾਤੇ ਹੋ ਆਜ ਪੰਜਾਬੀ ਖਿਲਾਤੇ ਹੈ ਅਰੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਸਕੀ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਅਰੇ ਚਲੋ ਸਾਹਿਬ खाने के साथ में पीने का भी इंतजाम है लेकिन इस खाने के बारे में किसी को पता नहीं लगना चाहिए नहीं नहीं क्यों पता लगेगा बिल्कुल पता नहीं लगेगा अरे चलो यार चलो ਭਾਈ ਹਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜਿੰਦਾ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਲਾ ਜੇਲ੍ਹ ਬਖਸ਼ਣਾ ਸਿਰ ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਾ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੋ ਕੇ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨੀ ਸਮੂਹ ਨਗਰ ਨਿਵਾਸੀ ਵੱਲੋਂ ਪਾਵਨ ਹਜੂਰੀ ਵਿੱਚ ਕੜਾਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਆਪ ਦਿਨ ਗੁਰਬਾਨ ਹੋਵੇ ਕਿਰਪਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮ ਬਖਸ਼ੋ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਨਿਹਾਲ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ ਸੇ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚਿੱਤਿਆ ਵੈ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਪਾਣੀ ਸਰਬੱਤ जो मंगते खवाओ काका दे भी इधर ਪਿਓ ਖਵਾ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਜੀ ਭਰ ਕੇ ਖਾਓ ਅੱਜ ਜਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਉਹ ਜੀ ਸੇਵਾ ਕਰੂ ਕਿ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਜਿੰਦੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੋਗੇ ਮੈਂ ਜਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਆਣਾ ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਜਾਇਆ ਜਾਇਆ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਖਾਣਾ ਜੋਈ ਛੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ ਫਰੂਟ ਜੋਈ ਛੇ ਫਰੂਟ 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 ਮੰਗਾ ਦੋ ਜੀ ਫਰੂਟ ਚਾਹੀਏ ਸੇ ਹਾਂ ਲਿਆ ਵਾਹ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਤਾ ਹਾਂ ਹੈਲੋ ਜੀ ਹਾਂ ਬਈ ਹਾਂਜੀ ਕੇਲੇ ਕੈਸੇ ਹੈ ਕਿਨੂੰ ਕੈਸੇ ਹੈ 60 ਰੁਪਏ ਦਰਜਨ ਬਾਬੂ ਜੀ ਚਲ ਕੇਲੇ ਡਾਲ ਦੇ ਫਿਰ ਹਾਂਜੀ ਸੰਤਰਾ ਉਹ ਵੀ ਡਾਲਣਾ ਹੈ ਬਾਬੂ ਜੀ ਡਾਲ ਡਾਲ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਬੂ ਜੀ ਫਰੂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਆ ਦੇਖ
अरे बाबूजी केले तो ले जाओ। वाहगुरु ने अपनी अरदास सुन ली है। मैं हुणे रेडियो से खबर सुनी है कि जिंदा जेल चो फरार हो गया। आया नहीं जिंदा शेर, बड़ा समा लाता, हुण तक तो आ जाना चाहिए सी। उन्हें पता करो भी सिंगो आ गया। आ गया भाई। मेरा वीर सुखा कला छड़ के से वो पागल हो गया। हाँ भाई, हाँ भाई, मेरा बब्बर शेर। सत श्री अकाल भाजी। जिंदिया तेरे बिना तो ऐ लगता सीगा जिवें शरीर च जान ही ना होवे। क्यों भाई, शेरां नूं जेड़ां दियां कंधां नहीं ढक सकदियां, आ गया ना कंधां तोड़ के। जिंदे तेरे बिना तो अपना मिशन अधूरा जिहा ही लगता सी, पर हुण तू आ गया साडा सारिआं दा खून वध गया। ना कल्ला कल्ले जाके नानकी बह गया, लगदा मामे ने चंगी सेवा कीती है तेरी। तू भी लाया 2 महीने। तेनू बड़िया गल्ल आंदियां ने, है ओए जिदा उत्थे बड़ी सेवा हुंदी है। जा जा देख ला जाके केड़ी चूरी खवांदे ने ओ। हाँ वीर, अब बेदी ते उहदे मुंडे ने बड़ी हत्थ चुकी है। सैशन जज भी बड़ा ही कुत्ता है, पता नहीं किन्ने सिंगां नूं 10-10 साल की सजा बिना किसी सबूत तो सुना चुका है। हाँ, एक और डॉक्टर काली चरण कुत्ता, भैन दा दीना बड़ा कमीना, लगता उहदा मैनू टौटपुणा बंद कराउणा ही पैणा। नाले आई जी कटोच नूं भी सोधना ही पैणा, बड़े झूठे मुकाबले बना रहा है। ओ फिर देर कादी है भाई, ला देने झड़ी, नाले मेरे तो पहले ही हाथ बड़े काले ने घोड़े की लगाम फड़न। लै फड़ घोड़ा ते मार अड्डी। Yes. हाँ भी फिर की जवाब दिता उन्हें? भाई जी उन्हें तो साफ इनकार करता थोड़े ना फ्रेंडशिप करने। ओदी ए मजाल, मैनू लगता सी क्यों सीधी उंगल ना निकल जू, पर लगता अंगल टेढ़ी करनी पैनी आ। ओ लगता ओनू बेदी बाई दे अंकल जी दे गुस्से दा नहीं पता। हाँ भाई, इलाके च तां पूरी दहशत आ, सारे डरदे ने उत्तों। ओ ओए अंकल जी ने तां पहले ही बहुत खाड़कू मारे होए आ। खाड़कू नहीं, अत्तवादी। क्या अत्तवादी? आ कौन आ? चले हट। ओए हत्थ तां पुत्तर तेरे प्यो ने चुकी है, किथे तेरा प्यो? सोच समझ के हत्थ पाई ओए, बेदी दा पोता मैं, बेदी दा। तेरा प्यो पंजाब दे नौजवानां दे झूठे मुकाबले बना के मारदा, ते तू तू लोकां दीआं धीआं भैणां नाल बदतमीजी करदा। मैं दसां चलो मैं कौन आ?
ओए मेरा की कसूर मैंने क्यों मार रहे हो साडे किन्ने सिंगा नु नजायज तू सजा देती है ना ओए पूछदा मेरा की कसूर है मैंने माफ कर दियो चुप कर ओए एसपी पांडे दे केस च तू ही 10 साल दी सजा सुनाई सी ना मेरे तो गलती हो गई जी मैंने माफ कर दियो माफ कर नहीं तेरा इंसाफ करना है आज तैनू एहे जी माफी देंगे के तू अगे नू कोई गलती नहीं करेगा कुत्ती दे कतूरे वांगू पिछे पिछे फिरदे होए चलो पिछे मुड़ जाओ ਸਿੰਘਾਂ ਤੇ ਤਸ਼ੱਦਦ ਕਰਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਹਸ਼ਰ ਵੇਖ ਕਾਲਾ ਬੜਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੂੰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਕਰ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਥੋੜੀ ਬਾਈ ਚੱਲ ਬੈਠ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ लो वीरे जिन्ना ने पंजाब चट चकी सी उन्हां दा तां पढ़ता कीर्तन सोहला हुण अगे दसो की प्रोग्राम है प्रोग्राम कहदा यार सुखे इहदा ड्यूटी है ड्यूटी जिहड़ी अपनी लगी है ते अपनी सब तो वड्डी तां ड्यूटी हैगी है ओ सप नूं खुड़ च कढ़ना जिहड़ा हुण पूने लुकिया बैठा है भाई जी फिर मैनूं दिओ हुकम मिठी मिठी जी बीन बजा के कड्डा नू बाहर ते पन्ना में ओदे जहरीले दंद ओ देखी देखी पानी ना डोल दी राखे नू ओए तू हर गल मजाक च ना करया कर जेडे दुष्टी असी गल कर रहे हैं ना उसने हजारा बेदोशे सिखा दा कतल ते श्री दरबार साहिब दी बेअदबी कीती है हां वीर जिंदे तुसी जाओ पुणे ते पंजाब दा गंद असी हुण जांगे भाई जी ਪੰਜਾਬ ਚ ਥੋੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਦੇ ਦਿਓ ਸਫਾਈ ਕਰਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਦੋਂ ਦਾ ਝਾੜੂ ਚੱਕੀ ਫਿਰਦਾ ਮੌਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਸਫਾਈ ਕਰਨ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਦੇ ਦੇਾਂਗੇ ਬਾਕੀ ਬਾਈ ਦੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿੰਦੇ ਵੀਰ ਤੂੰ ਤੇ ਸੁੱਖਾ ਜਾ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸੋਧੋ ਬਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਚ ਸਰਕਾਰੀ ਟੱਟੂਆਂ ਨੂੰ ਸੋਧਾਂਗੇ ਆਪ ਬਾਹਰ ਮਤ ਬੈਠਾ ਕਰੋ आपको मारने की धमकी मिली है अरे ऐसी धमकियां तो मिलती रहती हैं। कहां पंजाब और कहां पूना उनका तो भगवान भी मुझे यहां तक ढूंढ नहीं सकता जनरल वैद्य गर्मी है हाँ हाँ घर पे है मिलना था उनसे साहब तो शॉपिंग के लिए बाहर जा रहे हैं शॉपिंग हाँ चल आगे चल साला कुतरिया ठीक है ना जा रहे हैं चलो निकलो यहाँ से समझते नहीं है आ जाते हैं मुंह उठा के तो आपने शॉपिंग क्या करनी है पर हम जाएंगे कहाँ चलो देखते हैं फिर चलो आओ
ਲੈ ਬਾਈ ਉਹ ਬਹਿ ਗਿਆ ਕੰਜਰ ਗੱਡੀ 'ਚ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਚੱਲਿਆ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਨ ਇਹਨੇ ਸਲਣੀ ਸਾਡੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਟੈਂਕ ਚੜਾਏ ਸੀ ਨਾ ਅੱਜ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੀ ਸ਼ਾਪਿੰਗ चल चलिए खतरनाक हथियार कहां से आए मालूम नहीं मालूम नहीं मालूम तो एक मिनट में करवा लेंगे साले बोलो तो करवा लो बोल साले कहां से आए हो तुम लोग और ये हथियार कहां से आए बोल बोल मैंने कहा साले मैंने कहा ना मालूम नहीं ऐसे नहीं मानेगा तू साले देख तो तेरा क्या हाल करता हूं मैं करूं थक गया आराम कर ले बात सुन पासा मुझे सब मालूम है लेकिन मैं बताऊंगा नहीं अच्छा तेरे तो बड़े भी बताएंगे साले हंस रहा है साले हंस रहा है साले अब भी हंस रहा है तू जब पानी लेके आओ जी जनाब पानी लो सर करंट लगाओ साले को बोल साले अभी नहीं बोलेगा और टॉर्चर करो साले को साथी ने सब कुछ बता दिया तो भी बता दे तो क्यों मार खाता है साले मैं नहीं बताऊंगा अरे तेरा तो बाप भी बताएगा लगता है कोई और तरीका अपनाना पड़ेगा वीरो जिहड़ा काम तुसी मैनूं सौंपिया सी उहदा हल हो गया
बैंक में लभ लिया ते एक महीना रेकी करन तो बाद मैं आ मैप तैयार किया है जिदे सिर ते असी कल जाके सरकारी खजाना लुटांगे। ਬਾਕੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਕਿੱਥੇ ਨੇ? ਸਰ ਰੂਮ 'ਚ ਨੇ ਸਰ। ਰੂਮ 'ਚ ਆਂਡਿਆਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ? ਜੇ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਵਾਰਦਾਤ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਰ ਲਿਆ ਪੜਾ ਰਾਂ। ਚੱਲ ਰੂਮ 'ਚ ਦੇਖ ਲੈ। ਅੱਗੇ ਸਰ ਹੌਲਦਾਰ ਹਥਿਆਰ ਚੈੱਕ ਕਰਾਓ ਕਿਤੇ ਖਾਲੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲਈ ਫਿਰਦੇ। ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ, असी बैंक लुटन आए हैं, समझ गया ना? तुसी साड़ा साथ देना है, बाहर किसी नूं एहसास नहीं होना चाहिए, समझ गया ना? आओ भाई। बैठो ओए। बैजो बैजो ते हिलो ना जिन्ना चिर असी नाखीए, समझ गए? हेलो छोटू, क्या बना के रहा एक कप? जलेबियां मैं तेनू हलवाई लगदा, एह जे लड्डू खवाऊ ना चब होने ने थुक होने ने आली पिंड जी। क्या बना? रुक जाओ, कोई चाह नहीं बनाएगा, तू इत कर दो भाई। तलब जी लगे जी चाह दी माड़ी। तेरी तलब मैं अंदर जाके खत्म कर दा। चल अंदर अंदर जाके आप टेढ़ा मेढ़ा रहा हुई। चंगा भाई, जद बंदा ही है जब बना के भेजे हूं देखो। मैं सीबीआई तो हां। हां जी। तो जेडी अंदर पुलिस गई है ना? हां जी। वो साडी है। हां जी। सानू पता लग गया कि बैंक च बहुत बड़ा फ्रॉड होया। हां जी, जेड़ा करूगा सो भरूगा। सही गल, सही गल। हुण इत्थे कोई चाचू नहीं बनेगी। हां ठीक है, अपना जेड़ा दुध जाएगा चुक के अंदर तर। बैठो। वेखो, तुहानू घबराउण दी बिल्कुल कोई लोड़ नहीं, असी तुहाडे अपने ही वीर भरा, असी जो कुछ भी कर रहे हैं तुहाडे हक्कां लई कर रहे हैं। बाबा एक मिनट अंदर की है? अंदर पुलिस आ जी, गड़बड़ लगती है। नहीं नहीं कोई गड़बड़ नहीं, आपा चलते हैं अंदर। ओ नहीं नहीं जी गड़बड़, ओ अंदर नहीं जांदा। मैं नहीं जाना, मैं नहीं जाना, मैं भेज दा इनू अंदर। छोड़ो छोड़ो, मैं नहीं जाना। आ की गल की है? अंदर पुलिस आ जी। इधर मुंह तां चक, बाहर की है? बाहर भी पुलिस, बाहर भी पुलिस ना, फिर अंदर कुछ नहीं हुंदा। चल आ जा, चल अंदर, चल चल चल। अंदर की टीके लग, पता नहीं किधरों आ जांदे आ इह। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਈ ਕਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੌਣ ਤੇ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨ ਆਏ ਆ। ਦੇਖੋ ਸਾਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਲੜਾਈ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੌਮੀ ਕਾਰਜਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਪੈਸਾ ਲੈਣ ਆਏ ਆ। ਤਰਸੇਮ ਸਰ, ਇਹ ਸਭ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਸਰ ਸਰ ਕਸਟਮਰ ਥੱਲੇ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਸਕਿਉਰਟੀ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਗਾਰਡ ਪੁੱਤ, ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਓਂ ਆਈ ਆ ਹੁਣੇ। ਲੋ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਪੂਰੀ ਕਰੇ। ਬੜੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬੈਠੋ ਮੈਂਜਰ ਸਾਹਿਬ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕੈਸ਼ੀਅਰ ਸਾਹਿਬ? ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਜੀ। ਪੈਸੇ ਕਢਾਣੇ ਸੀ ਜੀ ਅਕਾਊਂਟ ਚੋਂ। ना पैसे मैं अपनी जेब चो कट के देने सी, एक तो मैनू तुहाडे लोकां दी समझ नहीं आउंदी।
देना, पहला मैंने अपनी थां ते बैलन दे। बस आही देखना सी भाई, सरकारी मुलाजम। की मतलब? कुर्सी ते बह के ते रोज ही पैसे कढ़ना है, आज तेरी जेब चो पैसे कढ़ाने ने। मैनेजर साहब चाबियां दो। जिन्ना चिर मैं ना कहां इत्थे उठियो ना। चाबी तो आ गई अपने कोल। आ चक दूजी खोल। जल्दी कर। ओए सरकारी मुलाजम चल इधर आप आ जल्दी। चल चल तू भी चल। जल्दी आजा आजा मेरा वीर। वो आजा, आजा तू ही आजा। पाओ परो इनू बोरी नू परो। ठीक है बार हो गया मोर्चा फतेह। चलो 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 बारी बारी लाओ छेती जी जल्दी लाओ। चल भी चल अंदर। तुसी ठहरो बीबा। बीबी तुसी इत्थे बैठो। तुसी भी रुको। आओ भाई। चलो भाई। पाजी साड़ी हेल्प करो। दसो पाजी असी अपनी ड्यूटी तो थोड़ा जहा भी लेट हो जाइए ता साड़ा मैनेजर सानू चंगा मंदा बोलता है। प्लीज उन्होंने भी कुछ कह के जाओ। गल सुनो टिडला, आ सारा बैंक जड़ा है ना तेरे परिवार वर्गा है, इन्हां दी इज्जत करना सिख, खासकर कुड़ियां दी, नहीं तो देख ली। गलती होगी पाजी, अगे तो कदे नहीं हो। ਇੱਥੇ ਸੀ ਯਾਰ। सालों जो दम में ते मरो गोली, तोड़ा प्यो जिंदा खड़ा है के। मार साले को गोली, फड़ावे। गॉड क्यों फड़िया गया ना वड्डा शेर बनया फिरदा सी साला गद्दार सखों ते डाग तू जिंदे नु फड़या गद्दार साले कल्ले शेर नु फड़ दियो जाओ ले जाओ उसको ले जाओ ठीक
जवान दस साले को हाथ में बंदूक क्या आ गई, अपने आप को खुदा समझने लग गया। तेरी भेड़ दी साले गिदड़ो, हुण अपने आप नूं शेर बांधे हो। पहले अपने प्यो का नाम सुन के तुहाडा पेशाब निकलता सी। पता नहीं साले किस मिट्टी के बने हुए हैं, कौन सी ताकत काम करती है इनके पीछे। कैसा लगा? मजा आ रहा है? मुझे तो बहुत मजा आ रहा है। कर और कर कुत्तिया कर। तू तो हमारी प्रमोशन है, मारा स्टार है। क्या मजा? मुझे दे। जख्मों पे मरहम चाहिए? मरहम चाहिए जख्मों पे? ये ले मरहम चाहिए जख्मों पे? ये ले। थोड़ी मिर्ची डाल देते हैं और फायदा हो जाएगा। मुझे ना मेरी बेबी याद आ गई, वो भी बड़ी मिर्चे डालती थी, वो भी बड़ी मिर्चे डालती थी सब्जी में। लगता है अब कुछ बताएगा। इधर बोल, बता। और नीचे बड़े सो निहाल सात श्री अकाल। सब बताया इसने कुछ? नहीं सर, अभी तक तो कुछ नहीं बताया। ये बताएगा भी नहीं। खोलो इसको। तुम लोग बाहर जाओ। जिंदा, तुम बता क्यों नहीं देते? इतनी तकलीफ झेलते हो, कौन सी ताकत है जो तुम्हारे पीछे काम कर रही है? वाहिगुरु की कृपा और गुरबाणी का सिमरन। क्या हाल है जिंदा? हमारी मानो तो टांगे कटवा दो। अगर जहर शरीर में फैल गया ना तो मर जाओगे। मरने से कौन डरता है इंस्पेक्टर साहब? मरने की बात करते हैं, मैं तो नहीं डरता। मुझे लगता है आप बहुत डरते हो मरने से। कैसे पुलिस के सामने दगड़ दगड़ भाग रहा था घोड़े की तरह, अब आया ना ऊंट पहाड़ के नीचे। सोच को भागने के लिए टांगों की जरूरत नहीं, दिमाग की जरूरत होती है, वो जिंदे के पास बहुत है। देखो जी, आपके अभी ये दोनों कदम तो काट दिए जाएंगे। सोचने वाली बात ये है कि उसके बाद आप चलोगे कैसे? सारी जिंदगी ऐसे ही बिस्तर पर आराम से पड़ा रहेगा। सालो टांगों की बात करते हो? हमारे शहीद तो सिर कटवा के लड़ते आए हैं, टांगे क्या चीज है? सलाम डॉक्टर। हेलो यंग मैन, अब क्या हाल है? मिल्खा सिंह की तरह महसूस कर रहा हूं, दौड़ने के लिए तैयार। ब्रेव यंग मैन। डॉक्टर साहब, इसने हमें बड़ा परेशान किया, यह बहुत बड़ा क्रिमिनल है। आप ऐसा करो, इसकी दोनों टांगे काट दो। शट अप। डॉक्टर का काम जिंदगी देना है, लेना नहीं। अरे डॉक्टर साहब समझो, हमें ऊपर से ऑर्डर आए हैं। मेरे काम में दखल अंदाजी मत करो, मैंने जो करना है अपनी मर्जी से करना है। तुम निकलो। समझाने का कोई फायदा ना।
हाँ हाँ ठीक है, चले जाते हैं। जिंदा तो मेरे हाथ से नहीं बचेगा। मारी प्रमोशन। सलाम। ओमनाटेक्स, मॉक्सी, ठीक है, एग्मेटॉन, ओके सर। डोंट वरी यंग मैन, मैंने सब चेक कर लिया, मैं तुमको पूरी तरह ठीक करके ही भेजूंगा। जी सर। मेरे सिर उत्ते माए तेरे कर्जे ने भारे, जेड़े ऐत की जन्म मेथों जाने नहीं उतारे। मेरे सिर उत्ते माए तेरे कर्जे ने भारे, जेड़े ऐत की जन्म मेथों जाने नहीं उतारे। दुख पुता वाले माए सारे जग तोल कोई, तेनु सौ मेरी माए मेरी मौत ते ना रोई, तेनु सौ मेरी माए मेरी मौत ते ना रोई। पाके मूँ च बुरकियां तू पाले आसी मैनू, मैं भी सोचदा हुंदा सी बड़े सुख देऊं तेनू। पाके मूँ च बुरकियां तू पाले आसी मैनू, मैं भी सोचदा हुंदा सी बड़े सुख देऊं तेनू। झोली दुखा नाल भरी सुख दिता ना मैं कोई, तेनु सौ मेरी माए मेरी मौत ते ना रोई, तेनु सौ मेरी माए मेरी मौत ते ना रोई। ए हटो, कौन है तुम लोग? हटो, हटाओ ट्रैक्टर। ओए, कौन हो तुम? इसे हटाओ रास्ते से। साले शगन पाके हुण जवाइयां नूं नहीं पछाण दे। ए, क्या बकवास कर रहे हो? पकड़ो इन सबको।
भाई निर्मल, मैं कई बारी सोचता कि मैं वैद्य वाला केस अपने सिर ते ले लां। केस मेरे सिर ते पैजू ते मैनू सजा हो जू ते जिंदा बरी हो जू, क्योंकि जिंदे वर्गे योद्धियां दी अपनी कौम नू लोड़ है, नाले किसे ना किसे नू ता कुरबानी देनी पऊगी। नहीं भाई, मैं भी तेरे नाल अपना केस कबूल करांगा। नहीं नहीं निर्मल, नहीं, तू बाहर रहेगा। तैनू तो पता है कि मैं अपने माँ प्यो का कला कला पुत हाँ। तू मेरे नाल एक वादा कर कि मेरे माँ प्यो की सुखा बन के सेवा करेगा। हाँ भाई, मैं तेरे नाल वादा करता, मैं तेरे माँ प्यो की सेवा करांगा, पर मैं सुखा नहीं बन सकता। पुत कर बैठा कुड़माई, तेरी हर एक रीज रहगी दिल च समोई, तेनू सौ मेरी माए मेरी मौत ते ना रोई, तेनू सौ मेरी माए मेरी मौत ते ना रोई। सुप्रिटेंडेंट साहब, ये है नया कैदी हरजिंदर सिंह उर्फ जिंदा। बोले सो निहाल। ए जिंदे दी आवाज है। बोले सो निहाल। ओ केड़ा है मेरा वीर? ओ वीर सुखे? हाँ हाँ वीर जिंदे मैं आ। और नजारे ही आ गया। ओए बोले सो निहाल। सत श्री अकाल। ओ की हाल है मेरे वीर सुखे दा? वधिया वीर जिंदे, तू दस के मैं आ। ओ मौजा मान दे आ चढ़दी कलां जा वीरे। ओ निर्मल भाई भी नाल आ। हां हां वीर, मैं भी इत्थे आ। ओए हाय हाय हाय, नजारा दुआता। ओए ओ मैं भी आ गया थोड़े कोल वीरो, हुण कठे होके गा पावांगे। लेके चले उसको अंदर। चलो लेके चलो इनको अंदर। ओ बां छाड़ो ए। भाई हमको राहत मिली है। हाँ भैया, ये जेलर और उसके चमचे हमें बहुत परेशान करते थे। जेलर की ऐसी की तैसी, पतिसी निकाल के हाथ में पकड़ा दूंगा। और ये भी उसी सरकार का नुमाइंदा है, तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं। तुम्हारा भाई जिंदा आ गया, अब छाती ठोक के बात किया करो उससे। भैया आप पंजाबी लोग तो सचमुच शेर होते हो, आपके आते ही जेलर भीगी बिल्ली बन गया। और अभी तो उसने शेर की दहाड़ सुनी है, जिस दिन सामना हो गया ना देखते रह जाओगे। ओए ओए मेरे वीरा, ओए लग जा ओए गले। मेरा वीर। मिलिया नू जुगड़े बीत गए भाई। ओ तू चंगी कीती यार मेरे नाल है, कल्ला ही नानके आ गया, भूल गया सी भरा नू। ओए ना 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 जिंदे वीर,
आए ना के और तैनू के मैं भुल सकदा मैं तू ता मेरी रूह है रूह ते तेरे बिना ये हड्डियां दा बुत किस काम दा यार यार याद तो मैनू भी तेरी आई वेख ले आ गया तेरे को इत्थे बहुत वधिया कीता चलो ऐसी दिल लगी कराऊंगा कि दिल की सब बातें भूल जाओगे और चुप कर समझदार आदमी शेर के मुंह में हाथ नहीं डालता शेर खा जाता है चुप ए लगाओ इनको हथकड़ी और ले चलो अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए मिलोर्ड यह हरजिंदर सिंह सुखदेव सिंह और निर्मल सिंह इन तीनों ने किसी साजिश के तहत एक रिटायर जनरल वैद्य की हत्या की है वारदात में शामिल मोटरसाइकिल पुलिस ने बरामद कर लिया है सर मिलोर्ड 170 गवाह और उनके निजी गनमैन ने इनके खिलाफ गवाही दी है मेरी अदालत से बेनती है सर कि इनको आईपीसी की धारा 302 452 120 बी और 34 के तहत फांसी की सजा दी जाए सर पुलिस की ओर से पेश किए गए तमाम 170 गवाहों के बयानात को गौर से सुनने के बाद अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि सारे के सारे गवाह पुलिस ने झूठे पेश किए हैं इनकी बिना पे किसी को फांसी की या कोई दूसरी सजा नहीं दी जा सकती इसलिए ये अदालत रुकिए जज साहब क्यों वकील हैं 170 गवाह खड़े करके भी शेरों को जेल में बंद नहीं कर सके ना अब हम बताते हैं शहादत किसे कहते हैं आप लोग हमारे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते क्योंकि ये सब आप करके देख चुके हो हम लोग सच की लड़ाई लड़ रहे हैं और हमारा जमीर ये इजाजत नहीं देता कि हम आपको झूठ बोलें और आज हम आपको ये सच बताते हैं कि वैद्य का कत्ल हम लोगों ने किया है तीन गोलियां दागी थी उसके सीने में मैंने तीन और दो गोली मैंने दागी उस साले के सीने में हमने अपने अकाल तख्त का बदला लेना था और ले लिया और यह रहा हमारा बयान कि हमने उस वैद्य को मारा है जज साहब हमें जीने का कोई शौक नहीं हमने जो कुछ किया अपने देश अपनी कौम के लिए किया और हमें गर्व है उस पे हमें जल्दी से जल्दी फांसी की सजा सुनाई जाए ताकि हम ये शहीदी जाम पी सकें और हमारे बाद और सुखा और जिंदा इस सच्चाई की लड़ाई को आगे बढ़ा सकें। बोले सोनिया सत श्री अकाल इस मुकदमे की कार्रवाई 19 अक्टूबर तक मुलतवी की जाती है वाहेगुरु जी की फतेह बेबे जद भी तेनू देखदा ना ऐदा लगदा है जिद्दां रब दे दर्शन हो गए पुत्तर मैं भी तेरी आवाज सुनने लई तरसी पई सी उन्होंने बहुत तसीहे दत्ते होणगे पुत्तर बहुत तकलीफ होई होएगी नहीं नहीं मां बब्बर शेर जम्मे ने तुसी शेरां नू कदी दर्द हुंदी है नाले मां जदों वाहिगुरु दी कृपा होवे ते मापिआं दा आशीर्वाद सिर ते होवे ना फिर तां तत्ती वाह वी नहीं लगदी ओ छड्डो इन्हां गल्लां नू ਹੋਰ ਸੁਣਾਓ ਬਾਪੂ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਓਏ ਬਾਪੂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਣਾ ਜਿੰਦੇ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਫੜਨ ਲਈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਛਾਪੇ ਮਾਰਦੀ ਆਈ ਆ ਪਰ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜਾ ਰਾਹ ਦਿੱਤਾ
जे कित फड़ के भी लै गई आ तो पुत्रो तुहाडे बहादरी दे चर्चे ही इन्ने आ के डरदी कुछ नहीं आंदी। वीरे तुसी जिंदगी च हुण तक भी जो कीता है, जो संघर्ष कीता है, उसनू लिखो ताकि सानू पता चल सके कि तुहाडा की बीतिया है। हाँ भैन, गल तो तेरी ठीक है, असी भी इस ते विचार कीता है, नाले लिखना भी शुरू करता है ताकि सारी दुनिया नू पता लग सके जो कुछ भी असी कौम वास्ते कीता है। असी गुरु घर दी बेअदबी बिल्कुल सहन नहीं कर सकते पुत्र, तुसी वैद्या वाला केस कबूल कर लो। आ होए ना मेरी मां, तुसी साडा इरादा होर भी पक्का करता, क्यों सुखे? ए मनुखा जन्म तो दोबारा भी मिल सकता है, पर कौम ते कुर्बान होने लई कदे कदे ही मौका मिलता है पुत्रो। बापू जी, मां ने गल कह के ते पहले ही साडा इरादा पक्का करता, पर तुहानूं एक गल दसा, इत्थे सानू खरीदन की भी बहुत कोशिश की गई है, जे किते साडे कोल हथियार होंदा ना ते इत्थे इन्हां नूं भी सोध देंदे, क्यों सुखे? बिल्कुल। सानू मान है पुत्र तेरे ते। चंगा हुण असीं चलदे आ। ला फिर चकारा। बोले सो निहाल। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जिंदे वीर, अकाल पुरख ने बाबा दीप सिंह तो पहला नाम जपाया ते फिर खंडा चलवाया, पर सुखे वीर साढ़े तो ते पहला रब ने खंडा चलवाया ते फिर नाम जपन की ड्यूटी लाई है। जिंदे कहण नूं तां भावें जेल है पर मैनू किसी गुरुद्वारे तो घट नहीं लगती, मैनू लगता जिमें इत्थे हर कैदी एकांत अवस्था विच अपने अपने धर्म के अनुसार नाम सिमरन करता। इत्थे गल तां तेरी ठीक है सुखे भाई, नाले बाबा ठाकुर सिंह की लाई हुई सेवा च असी हर रोज 9 बार सुखमणी साहब, 11 बार जपजी साहब ते 21 बार चौपाई साहब का पाठ करते हैं, फिर भी सुखे वीर किसी चीज की कमी महसूस होंदी है। कोई गल नहीं, एक कमी भी वाहिगुरु छेती पूरी कर दू। बस पुत, तेनू वेख के मेरे कलेजे नूं ठंड पै जांदी है। माफ करियो बापू जी, मैं थोड़ियां उम्मीदां ते खरा नहीं उतर सकिया। साडियां केड़ियां उम्मीदां रह गईयां पुत, तुसी तां ओह तों वध के कीता। तो छड्डो बापू जी, होर दसो तुहाड़े खेतों का की हाल है, खेतीबाड़ी कितना चलती है? मेरी खेतीबाड़ी तो तुसी हो पुत्रो, थोनू लहराउंदे नूं देख के ना मेरा मन गदगद हो जाता। और तू भी कुछ बोल मां, चंगा है दस भैणा का की हाल है? वह कमलिए तो एवं रोंदी रही पुत, मैं तो बथेरा समझाउनी उन्होंने कि थोनू तो अपने वीर ते माण होना चाहिए, थोड़ा वीर तो कौम का हीरा बन गया, हीरा। तो मेरा शेर पुत्र हाँ, शेर पुत्र। जे तू शेर पुत जमया ना मां, तो शेरां दियां मावां दियां अखां चंजू चंगे नहीं लगते मां, खुश रहा कर। नाले बापू जी, तुसी जिंदे वीर दे परिवार नाल मिलके चलना, जो भी सलाह मशवरा करना, जो भी फैसला लेना है दोवां परिवारां ने मिलके लेना है। हाँ हाँ, तू पिछे का फिक्र ना कर पुत, असी राजी खुशी रहांगे। चंगा मां, बापू जी चढ़दी कला च रहना ते खुश रहना। ठीक है पुत। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।
अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। मिलोर्ड, ये केस माननीय जनरल वैद्य के मर्डर का है और ये तीनों हरजिंदर सिंह उर्फ जिंदा, सुखदेव सिंह उर्फ सुखा और निर्मल सिंह के जुर्म का खुलासा तो पहले ही हो चुका है। ये कबालिया बयान भी रजिस्टर्ड करवा चुके हैं। मिलोर्ड, सीबीआई की तरफ से सिफारिश की गई है कि इन पर टाडा के तहत मुकदमा चलाया जाए। टाडा किसके लिए? इन्होंने कोई आतंकवादी या देशद्रोह की कार्रवाई नहीं की, यह एक सीधा साधा मर्डर का मामला है। मैं इसमें टाडा के तहत मुकदमे की इजाजत नहीं दे सकता। हाँ मिलोर्ड, इन्होंने जनरल वैद्य का मर्डर किया है, इन्हें सख्त से सख्त सजा दी जाए। हमने किसी निर्दोष को नहीं मारा। उसने हमारे धार्मिक स्थान पर हमला किया, हजारों बेगुनाह लोगों को मार डाला, वो निर्दोष था? वो तो देश की सुरक्षा के लिए किया था। ये सही है वकील, हम अपने हक के लिए हथियार उठाएं तो हम उग्रवादी, और कोई हमारे खिलाफ हथियार उठाए तो वो देशभक्ति। तुम्हारे कहने का मतलब हथियार उठाओ और लोगों को मार डालो, ये अदालतें किस लिए बनी है? हमने हथियार उठाए तो हम आतंकवादी। हाँ मानता हूं मैं आतंकवादी हूँ, ये आतंकवादी है, आप आतंकवादी हो और यहाँ पर बैठा हर इंसान आतंकवादी है, लेकिन हमारे शब्द गुरु गुरु ग्रंथ साहब पर गोलियां चलाई गई, क्या वो आतंकवादी थे? तब कहां था आप लोगों का इंसाफ? इस अदालत में लोग इंसाफ मांगते मांगते रब की अदालत में चले जाते हैं, लेकिन उन लोगों को इंसाफ नहीं मिलता, तब हम जैसे लोगों को इंसाफ करने के लिए खुद हथियार उठाना पड़ता है। जज साहब, जब यहां किसी की कोई अपील नहीं सुनता, कोई दलील नहीं सुनता और चार पैसे के लिए ये आपके वकील कानून बेच देते हैं, तब हमें हथियार उठाना पड़ता है, और हमने ऐसा ही किया। हमारे दसम पिता श्री गुरु गोविंद सिंह जी ने कहा है, चूंकर अजमा हिलते दर गुजस्त, हलाल अस्त बुर्दन बाशमशीर दस्त, के जब इंसाफ के लिए हर दरवाजा बंद हो जाए तो इंसान को खुद हथियार उठा लेना चाहिए। जज साहब, जनरल वैद्य ने हमारे हरमंदिर साहब की पवित्रता भंग की है, जिस जगह पे हम सिर ढक के जाते हैं वहां जूते लेके घुसा, वो पूरी फौज को लेके गया, हमारे अकाल तख्त पर टैंकों से हमला किया, हजारों की गिनती में निर्दोष श्रद्धालु मारे गए, अरे माए बच्चे जो वहां पे माथा टेकने आए थे वो भी उग्रवादी थे। हमने वहां पे खून देखा है जज साहब, खून परिक्रमा में, और उस खून को देख के हमारी आंखों में खून उतर आया है। इस केस का फैसला एक घंटे के लिए मुलतवी किया जाता है। मैं आपकी बात समझ सकता हूं, आपकी भावनाओं की कदर भी करता हूं, लेकिन कानून तो कानून है, उसे अपना काम करना होता है। अगर आप चाहें तो ऊपर की अदालत में अपील कर सकते हैं। जज साहब, हम आपको बता चुके हैं कि हमने हथियार क्यों उठाए, वरना हमारा दिल भी करता है कि हम अपने बच्चों के साथ खेलें, अपने खेतों में हल चलाएं, अपनी मां के हाथ से बनी हुई रोटियां खाएं, लेकिन इस तानाशाही सरकार ने हमारे हाथ में हथियार पकड़ा दिए। जज साहब, हम मौत से नहीं डरते और ना ही हम कोई अपील करना चाहते हैं। आपको जो फैसला सुनाना है सुना लीजिए जज साहब, हम तैयार हैं। निर्मल सिंह, आपके खिलाफ ऐसा कोई भी सबूत नहीं मिला जिससे यह साबित हो कि आप जनरल वैद्य के मर्डर में शामिल हैं, इसलिए यह अदालत आपको बाइज्जत बरी करती है और सुखदेव सिंह उर्फ सुखा और हरजिंदर सिंह उर्फ जिंदा, आपने मजिस्ट्रेट से तस्दीकशुदा बयान तो दिया है, उसी को मद्देनजर रखते हुए यह अदालत आपको फांसी की सजा देती है। शबाशे, खुश करता ही है। टू बी हैंग्ड टिल डेथ।
बोले सो निहाल सत श्री अकाल। शाबाश मेरे पुत्र, तुसी जिंदगी दे इम्तिहान विच पास हो गए, तुसी सिख कौम दी इज्जत रख ली। शाबाश पुत्र, अज तू अपनी मां दे दुध दा मुल मोड़ता, मैनू माण अपने पुत्र ते। मेरे ओ शेरो, तुसी अज फखर नाल साडा सिर उच्चा करता, रहिंदी दुनिया तक थोड़ी कुर्बानी नू सिख कौम याद रखूगी। ये लो, आ लो भी, लड्डू खाओ। लो। लगता है इन लोगों की सजा माफ हो गई, इसीलिए मिठाई बांट रहे हैं। खाओ खाओ। ओ, हमारी सजा माफ नहीं हुई, हमें शहादत मिली है, शहादत। और हमें फांसी का फंदा चूमने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। तखतानू ठोकरा मार दिंदे, पाई जालमां दी भाजी मोड़ देने, जिंद अपनी कौम तो वार दिंदे। हां जिंद अपनी कौम तो वार दिंदे। दिनानू असी तारे बन जावांगे, कुछ क दिनानू असी तारे बन जावांगे। जिथों सानू देखोगे, जिथों सानू देखोगे, नजर असी आवांगे। कुछ क दिनानू असी तारे बन जावांगे, कुछ क दिनानू असी तारे बन जावांगे। हस हस फांसी वाले रस्से गल पौण दा, मसा मसा वेला आया कौम नू जगाउण दा।
हस हस फांसी वाले रस्से गल पौण दा योद्यां दी तोरी रीत योद्यां दी तोरी रीत अगे नू वधावांगे कुछ क दिनां नू असी तारे बन जावांगे कुछ क दिनां नू असी तारे बन जावांगे जालम हकूमतां तों कदे नहीं डरांगे मैल कुर्बानी वाले खड़े असी करांगे जालम हकूमतां तों कदे नहीं डरांगे मैल कुर्बानी वाले खड़े असी करांगे इट्टां दी थां अपना इट्टां दी थां अपना जिसम असी लावांगे कुछ क दिनां नू असी तारे बन जावांगे कुछ क दिनां नू असी तारे बन जावांगे बेबे तेनू एक खुशखबरी दा तू कहिंदी हुंदी सी ना कि नूं लेके आ नूं लेके आ लै फिर तेरे दोनों पुत्रां दे रिश्ते पक्के हो गए ने नूहां परियां वर्गियां ने ते व्याह दी तरीक वी इक्को ही आ ते कल नूं अमृत वेले दोवें वीरां ने फांसी दे रस्से चुम के तेरियां सोहणियां सोहणियां नूहां लेके आउणियां ने हां जिंद असीं वी सुरमा पवाई लैणी है बेबे मेरी एक गल मन्नेंगी मेरी भाबियां नूं ना सोहणा जिहा सूट जरूर लैके दे ते जिहड़े साडे नाल दे वीर बाहर ने उन्हां नूं इक इक सोहणी सोहणी दस्तार लैके दिओ हाँ पुत्तर तेरियां सारियां भाबियां नूं तेरे भरावां नूं सब नूं सूट लै दो तेरे दोस्तां नूं वी सूट लै दो होर दस बाकियां नूं ते बहुत कुछ देता हैं अपनी भैण नूं किवें भुल्लां लै भैण आ तेरे वीर वल्लों हमेशा अपने कोल रखी तेरे नाल ही रहांगा ठीक है वीर लगदा है मेरे वीर थक जे गए हाँ पैन थोड़ा जा थक गया पर हुण तां अगे जाके आराम ही आराम करना है असीं गल सुन पैन कल सवेरे अख च अथरू नहीं आने चाहिए नहीं आउणगे आउणगे नहीं आउणगे अवेख आ गए हुण नहीं आए ते जे कोई पुछेगा ना यही कहना है ये तो प्यार दे हंजू ने रोना नहीं मैं रब अगे अरदास कीती है वीरे कि मेरे वीरां दे रोम रोम विच्चों सतनाम वाहिगुरु दी आवाज आवे बापू जी तुसी सारिआं नूं हिम्मत देनी है डोलना नहीं हाँ हाँ पुत अहीं जकारे छड्डांगे तुसी फिकर ना करो वीर जिंदे हौसला रख हौसला बेबे तेनू की होया ओ वेख बापू किन्ना खुश है सारे खुश ने तू बड़ी चुप खड़ी है पुत्र नेरे तक करना आवे तमां दे कालजे च हौल पै जांदा तेनू तो मैं इस जन्म च दोबारा नहीं मिलदा ना बेबे ना एदा ना बोल मैं समझदा कि पुत दा दुख बहुत वड्डा हुंदा है पर तू फिक्र बिल्कुल नहीं करनी कल एक भी अथरू नहीं आना चाहिए अख विच छाती ठोक के बोले सो निहाल बुलाना है जदों भी तू अपनी अखा बंद करेंगी ना मैं तेरे सामने आ जाऊंगा उदा ही जिवें तेरी गोदी च खेड़दा सी छोटे हुंदे याद है वीरे कल थानू मौत आ जानी है भैन मैनू तो इदा लगता है जिदा मौत साढ़े अगे अगे भजदी है डरदी है साढ़े तो ओए मौत नहीं वो तो मथरा है सच्ची मुची बोले सो रहाल सस्री अकाल
मां कल नू तुसी साडे व्याह दे सारे शगन करने ने, देखियो कोई ख्वाहिश दिल च बाकी नहीं रहनी चाहिए। जरूर पुत, सारे शगन करांगे, लड्डू भी वंडांगे, गिद्धा भी पावांगे, असी घोड़ियां भी गावांगे वीर। हाँ पुत्रो, जिहड़ा तुसी अखां दान करन बारे सानू चिट्ठी लिखी सी ना, ओह बाबा ठाकर सिंह नू असीं पुछ लिया सी। उन्होंने कहा सुखे जिंदे नू अखां दान करन दी कोई लोड़ नहीं, उन्होंने तो पहले ही शरीर दान करता, कौम दे लेखे लाता। ठीक है बापू जी, हुण कौम दा करज लाण च कुछ ही घंटे बाकी रह गए ने, बस तुसी मन नू तकड़ा रखना ते बस पाठ करना। हाँ पुत, असी ते चाह च सोना ही नहीं, बस पाठ ही करी जाना है। पुत तुसी अपनी आखरी मंजिल वल जांदियां जकारे गजायो ता जो कौम नू हलू ना आ सके। तुसी फिकर ना करो बापू जी, कलू इन्ने जकारे छड़ूंगा, इन्ने जकारे छड़ूंगा जेल तक की पूरी कायनात गूंज उठूगी बुले सो निहाल। सुखदेव सिंह, हरजिंदर सिंह, उठो, अब तुम्हारा फांसी के तख्ते पर जाने का वक्त आ गया है। सुबह हो गई, हम तो कब से इंतजार कर रहे थे जेलर साहब आपका, आप ही लेट आए हैं। उठो चलो चलो। चल सुखे, छड़ फिर जकारा। यदि कोई लोड़ नहीं,
खून नाल सिंज चले मिट्टी ए पंजाब दी साढ़े पिछों हर घड़ी हो इनकलाब दी खून नाल सिंज चले मिट्टी ए पंजाब दी साढ़े पिछों हर घड़ी हो इनकलाब दी मोड़ दिते रुख असी मोड़ दिते रुख असी तत्तियां हवावां दे कुछ क दिनां नू असी तारे बन जावांगे कुछ क दिनां नू असी तारे